नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रिंस और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल प्रताप टेक्निकल। आज की जो वीडियो होने वाली है वो होने वाली है बहुत ही खास, क्योंकि मैं बता दूं आज आपको मैं एक कीबोर्ड दिखाने वाला हूं। और आप बोलेंगे क्या इसमें कौन सा नया बात है। कीबोर्ड तो हम सब जानते हैं और सब ने यूज़ किया हुआ है। तो मैं बता दूं कीबोर्ड में तो आप लोग बहुत सारी चीज़ें जानते हैं, लेकिन कीबोर्ड में भी वैराइटीज़ होती है। कीबोर्ड मैं आपको बता दूं, कीबोर्ड परचेज़ किया था वो है HP का ही, जो कि अप्रॉक्सीमेटली मेरे को 430 के आसपास देखने को मिला था। एट GST करने के बाद वो 50 रुपीज़ एक्स्ट्रा यानी 500 का मुझे कीबोर्ड देखने को मिला है। अब कीबोर्ड भी 3 तरीके से आता है। मान लीजिए आप अगर टाइपिंग कर रहे हैं तो कीबोर्ड में आपको एक बात बता दूं, कीबोर्ड भी बहुत तरीके के आते हैं। एक तो चिपी कीबोर्ड आता है, बहुत ज़ोर से दबाना पड़ता है, आपको पता है ना। आपने की टाइपिंग करने का कभी गए हो या RSCIT करने गए हो मार्कशीट के लिए, कंप्यूटर स्किल्स के लिए, तो उसमें आपने बहुत सारे कीबोर्ड्स यूज़ किए होंगे। लेकिन आपको कई कीबोर्ड्स को चलाने में इतना ज़्यादा गुस्सा आता होगा कि यार ये मुझसे नहीं होगा, ये बहुत बेकार है, मुझे इसमें नहीं करना। और कई में ऑप्शन ये आता है कि बैक स्पेस बहुत छोटा होता है, जिसकी बैक स्पेस की जगह हमें क्या कौन सा बटन दब जाता है मैं बताता हूँ। बैक स्पेस की जगह हम ये वाला बटन दबा देते हैं, प्लस माइनस वाला। तो ये चीज़ें हैं। अब देखिए ये कीबोर्ड है, ये कीबोर्ड, ये सबसे बेस्ट कीबोर्ड इसकी जो ये चीज़ें हैं। देखिए बिल्ड क्वालिटी देखिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल इजी टू। HP के जो कीबोर्ड्स आते हैं वो बहुत ही बेहतरीन आते हैं। और लेकिन हाँ, मुझे एक चीज़ ये चीज़ समझ में नहीं आती, आप लोग खुद देखिए। ये जो चीज़ है ये, इसकी स्क्रीनशॉट मैं आपको यहाँ दिखा दूंगा कि इसमें इंग्लिश तो मुझे समझ में आता है, लेकिन जो चाइनीज़ वाले बंदे होते हैं वो उनकी आप राइटिंग देखिए यार, मतलब हैंड्स ऑफ है भैया। जिसको नंबर की प्रॉब्लम है ना आँखों में, उनकी तो डेफिनेटली बढ़ जाएगी इनके अगर आप पढ़ने अगर आप बैठे तो प्लीज़ ये जोक्स अपार्ट। लेकिन हाँ, कीबोर्ड HP के बहुत ही बेहतरीन आते हैं। आपको क्या लगता है मुझे कमेंट कर बताइए, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक केयर योरसेल्फ।